बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस उम्मीद के साथ मेरी सोशल मीडिया फैमिली खैरियत से होगी। मैं हूँ नेचुरोपैथ डॉक्टर बिल्किस। आज हम बात करेंगे माह रमज़ान में एक गलती सबसे होती, चाहे वो बच्चे हों, बूढ़े हों, बुज़ुर्ग हों, माएँ हों, बहनें हों, मैं हूँ, सबसे ही होती है और उसका खमियारा भुगतना पड़ता है। बाज़ के रोज़े भी छूट जाते हैं क्योंकि बुखार हो जाता है। वो गलती क्या है? हम पीते हैं ठंडा ठंडा रूह अफ़ज़ा या जामे शीरी या टैंग या नींबू पानी, और वो कर देता है गले को जाम। वो नहीं करता, उसके साथ फिर हम खाते तली हुई चीज़ें। तो इन सब बदपरहेज़ी की वजह से टॉन्सिलाइटिस भी हो जाता है, वो भी, या गले ख़राब हो जाते हैं। एक फिर ऐसा होता है कि आगे जाके कुछ रोज़े भी छूट जाते हैं। तो अगर आप ये मिस्टेक कर रहे हैं तो ये रेमेडी आपके लिए, जो खांस के पसलियाँ दर्द करने लगती हैं। एक अमृत फल अमरूद, उसका मैं शरबत बनाना बताऊंगी। और बहुत पुराना नुस्खा है कि कच्चे अमरूद को जलाकर जो है ना, उसका क्या बनता है वो तो आपको सीखना पड़ेगा। चलिए सीखते हैं जी। ये देखिए, इस तरह का कच्चा, बिल्कुल ये सही मिसाल है इसकी। बिल्कुल कच्चा अमरूद है, ठीक है। इस कच्चे अमरूद को हमने इस तरह करके पूरा जला लिया। आप कोयलों पे डाल के भी जला सकते हैं। आप जो है, जैसे हम भुर्ता बनाते हैं ना बैंगन का, वही वाला स्टाइल करना है। उसके बाद आपने इसके ऊपर का जो छिलका है वो उतार लेना है, ठीक है। आप चाहें तो ये सारी चीजें मिक्स करके भी खा सकते हैं, चाहें तो आप जो है, जैसा मैं शरबत बना रही हूँ, शरबत बनाकर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। 2 in 1 तरीका है, आप जो करना चाहें। ये देखिए, मैंने सारा जो भून के ठंडा करके इस सारा निकाल रही हूँ, ठीक है। एक अमरूद से 1 गिलास शरबत तो आराम से बन जाता है। तो मैंने 1 गिलास पानी को गर्म करने रख दिया, और जो अमरूद है इसको मैं इस तरह करके ना, चाहे तो छुरी का इस्तेमाल करें, चाहे तो कांटे का इस्तेमाल करें, आराम से हो जाता है। तो मैं इसको कांटे से ऐसे करके नरम करी, इतना नरम हो जाता है। आप सब जानते हो कि जो है ना, ये अमरूद बड़ा सख्त होता है, लेकिन ये देखिए, इसको जैसे हमने भुना है ना, तो भूनने के बाद ये काफी नरम हो गया, ठीक है। इस तरह करके इसका कचुम्बर ही बना रही हूं मैं। सही है, कचुम्बर बना लिया। साथ में मैंने क्या किया, यहाँ पानी चढ़ा दिया है, जिसका अब इस पानी में क्या क्या डालना है। सही है, इसमें मैं डालूंगी काली मिर्च। ये देखिए, काली मिर्च कितनी, इतनी समझ लें कि आपने 4 काली मिर्च का पाउडर डाला है। इसमें जाएगा काला नमक 1/4 टीस्पून जाएगा। इसमें जाएगा अजवाइन 1 टीस्पून जाएगा। और इसमें जाएगा गुड़। वैसे अगर आपको बहुत खांसी हो रही है तो मैं आपको एक टोटका बताती हूँ, थोड़ा सा गुड़ मुंह में रख के घुला लें, उससे खांसी रुक जाती है। ये 1 चम्मच भरकर गुड़ जाएगा। अगर मतलब मीठा ज्यादा पसंद करते तो कोई मसला नहीं। देखिए, हमारा जो गुड़ है ना, ये थोड़ा पुराना होता जा रहा है। जितना गुड़ पुराना, जितना उसका कलर आपको काला लगे, उतना ही अच्छा है। ये सब मैंने इसमें मिक्स कर लिया। सही है, इसका कचुम्बर निकाल दिया था इस तरह, और फिर मैं इसमें डाल रही हूँ। अच्छा, मैं लकड़ी यूज नहीं करती, मैं ये वाली स्लेब क्यों यूज करती हूँ, मैं आज आपको बताती हूँ। बाज़ औक़ात लकड़ी में चीज़ें रह जाती हैं, उसकी हाइजीन का ख्याल, आप कोई भी चीज़ बनाए, हाइजीन का ख्याल रखना बहुत ज़रूरी होता है। हम इसको बहुत आसानी से साफ़ करके सुखा लेते हैं, तो इसलिए आप जब भी पत्थर पे काम करें वो ज़्यादा अच्छा है। ये जो मार्बल का पीस है हमारे पास, वो ज़्यादा अच्छा होता है, क्योंकि मैं यहाँ जो भी चीज़ बनाती हूँ आप लोगों को सिखाने के लिए, और अपने यहाँ पे मेरे बच्चे हैं, जैसे मेरे स्टाफ है, उनमें से किसी को प्रॉब्लम होती है तो पहले से लोग खड़े होते हैं कि जो दवा बन रही है वो हम ले लेंगे, ठीक है। अभी खांसी का सीजन था, मैंने इन्हीं के सबके जो ना इसरार पर ये वाला शरबत बनाया है। अब इसको जो है अच्छी तरीके से, जैसे 1 गिलास पानी रह जाए, पानी मुझे कम लगा था, मैंने पानी दोबारा इसमें डाल लिया था। 2 गिलास पानी में ये सारी चीजें डालिएगा।
1 ग्लास रह जाए तो फिर आप जो है इसको चाहें तो इसके बाद भी ग्राइंडर में डाल के ग्राइंड कर लें, ताकि जो मैश अच्छी तरह नहीं हुआ है वो मैश हो जाए और ये शरबत की शक्ल इख्तियार कर जाए। उसके बाद आप जो है इसमें से 1-1, 2-2 चम्मच जो है आप पी सकते हैं। आप यकीन करें इससे बहुत फर्क पड़ता है। दूसरा तरीका भी है इसका, वो भी मैं आपको सिखा देती हूँ। कुछ लोग नहीं चाहते शरबत पीना, तो वो क्या करें, इसकी माजून भी बनती है। तो वो कैसे बनाएंगे, इंग्रेडिएंट वही है, तरीका थोड़ा डिफरेंट है। ये देखें, में मैंने अजवाइन को पहले थोड़ा सा भून रही हूँ। 1 टीस्पून के करीब अजवाइन लिया है, इसको मैं भूना, ठीक है। हल्का सा इसका जब इसकी अरोमा जो इसकी होती है, बहुत प्यारी सी अरोमा जो निकल आया है, तो इसमें मैं 1 से 1.5 जो है चम्मच गुड़ डाल रही हूँ। इनको मिक्स कर रही हूँ। फिर इसमें मैं डाल रही हूँ नमक और वही काली मिर्च। इन सबको मिक्स कर दूंगी। मिक्स करने के बाद चूल्हा बंद कर दूंगी, ठीक है। बस ये गुड़, इसी जब चूल्हा बंद भी करेंगे, गर्म होगा आपका फ्राई पैन, तो आपका जो गुड़ है ये इसका मिक्स हो जाएगा। ये देखें, ये सारी चीजें मिक्स हो गई है ना। अब इसमें मैं ये अमरूद डाल दूंगी। एक और अमरूद हमने रखा था, 2 अमरूद हमने जो है उसको जला लिए थे, सही है। और इसको इसमें मिक्स कर देंगे, बिल्कुल माजून की तरह बनाना है। आप लोग को क्या बताऊं, जब अजवाइन और गुड़ को मिक्स करते हैं ना, तो जो उसकी खुशबू है लाजवाब। ये बन गया आपका शरबत, देख रहे। इसको अगर गाढ़ा करना चाहे थोड़ा सा और पका लें, ठीक है, लेकिन ये सही है। इसमें से 1 चम्मच सुबह, 1 टीस्पून दिन में 2 बार, बच्चों के लिए 1 टेबल स्पून दिन में 2 बार, बड़े भी ले सकते हैं। इसके ऊपर आपने ठंडा पानी नहीं पीना है। और जो गला है उसको जैसे ऊपर से ना विक्स लगा कर अच्छी तरह पूरे गले में और कपड़ा बांध दे। आप यकीन करें, ये शरबत और विक्स कमाल कर देगा। आपकी खांसी जो है और जो आपका गले में दर्द है वो भी सही हो जाएगा। रेडी, शरबत माजू दोनों तैयार है। ये थोड़ा सा गाढ़ा है। ये 1/4 टीस्पून दिन में 2 से 3 बार बच्चों को चटाएं, और बड़े जो हैं 1/4 टीस्पून दिन में 3 से 4 बार भी ले सकते हैं। जो आपको आसान लगे आप बनाएं और इस्तेमाल कीजिए। इसके साथ मुझे दीजिए इजाजत। इंशाल्लाह फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। जाते जाते आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और आपको लगता है कि ये किसी की जरूरत है तो उनके साथ शेयर भी कीजिए। खुश रहें, शाद रहें, आबाद जिए और जीने दें। अल्लाह हाफिज, अल्लाह निगहबान।